वो ये ट्रेन के ऊपर डब्बा किसने चढ़ा दिया? ये आपने चढ़ाया है? अरे वाह, ये तो गिर जाएगा बेटा, ये तो गिर जाएगा। ट्रेन तो बहुत अच्छी है आपकी है, कहाँ से लाए थे भाई? ये डबल ट्रैक का ट्रेन तो पहली बार देखी है। अच्छा, बड़ी फास्ट चलती है तो आवाज भी कर रही है। हैं? ओ कितनी फास्ट हो गई। बे क्या कर दिया ये? अबे बैठ, चला इसको ऑन कर। अबे तेरी गई ट्रेन। भाई यार तू क्या कर रहा है? चलने दे भाई उसको। हम इसको ऊपर रखेंगे। ऊपर कौन है? ऊपर रख रहा है ट्रेन के। वो चला हुआ। भाई क्या कर दिया भाई? इसको क्या आ गया? ये भाई ट्रेन को क्या कर दिया आपने? ओए! अभी क्या हो गया है? ओए! नहीं गिर रही है। ये घूम घूम चली है। घूमी घूमी कर रही है।